सबको सर्दी जुकाम हो रही है, कभी सर्दी कभी गर्मी, ऐसा मौसम हो रहा है, सबके गले खराब हो रहे हैं। ऐसे में मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक नुस्खा जिसमें है आधा चम्मच घी, आधा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच बेसन, 2 डेट्स सीड्स निकले हुए, 1 पिंच हरी इलायची पाउडर, 1 पिंच हरी मिर्च, 1 कप दूध। सबसे पहले हम घी डालेंगे अपनी कढ़ाई में। अब हम डालेंगे बेसन और अब हम डालेंगे हल्दी। इसमें हल्दी को भी अच्छी तरह में घी में भून डालेंगे। काली मिर्च, डेट्स डाल के चलाएंगे थोड़ा सा और फिर डाल देंगे दूध। अब हम इसमें डाल देंगे दूध, पकाएंगे इसे, इलायची पाउडर भी डाल देंगे। अब इसे पकाएंगे 2-3 मिनट उबाल आने तक। ये आ गया उबाल और हमारी रेमेडी तैयार है। और अगर आपको बच्चों के लिए बनानी है, बड़ों के लिए, तो दूध इससे जस्ट डबल